नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक से ये सारे कोड डाउनलोड कर लेंगे, कोड और लाइब्रेरी दोनों डाउनलोड कर लेंगे। फिर इस लाइब्रेरी को हम लोग एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसको हम लोग कॉपी करेंगे। इस लाइब्रेरी फोल्डर को सारे को सेलेक्ट करके फिर इस सारे को कॉपी करके हम आर्डिनो की लाइब्रेरी में पेस्ट कर देंगे। आर्डिनो की लाइब्रेरी ये डॉक्यूमेंट में ये जो आर्डिनो फोल्डर है, ये लाइब्रेरी वाले फोल्डर ओपन करने के बाद यहाँ सारे को पेस्ट कर देंगे। अब अपनी I2C डिस्प्ले का एड्रेस जानने के लिए अपना आर्डिनो ये जो ऐप है इसको ओपन करेंगे। ओपन होने के बाद ये एड्रेस स्कैनर जो है इसको ओपन कर लेंगे और इसको सारे को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद इस सारे को हटा के ये जो पहले से लिखा हुआ है इसको हटा के पेस्ट कर देंगे। पहले हम बता दें कि ये जो आर्डिनो पोर्ट है उसको सही से सेलेक्ट कर लेंगे। फिर इस सब को पेस्ट करके हम आर्डिनो में कोड को अपलोड कर देंगे। कोड अपलोड हो जाने के बाद ये जो ओपन में सीरियल मॉनिटर है इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं 0x27 लिखा आ रहा है। यही मेरा I2C डिस्प्ले का ये एड्रेस है। इसको हम लोग कहीं कॉपी कर लेंगे या कहीं नोट करके लिख लेंगे। इसके बाद ये जो फाइनल कोड है इसको ओपन करेंगे और इसको सारे को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर आर्डिनो ऐप को ओपन करेंगे। आर्डिनो ऐप को ओपन करने के बाद ये जो पुराना कोड है इस सारे को हटाने के बाद उसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद ये जो अपना I2C डिस्प्ले का एड्रेस है उसको ये ऊपर यहाँ पे ये जो I2C क्रिस्टल ये जो 0x20 लिखा है यहाँ पे अपना एड्रेस डाल देंगे। मेरे केस में 0x27 है, मैं 0x27 डाल देता हूँ। फिर उसके बाद आर्डिनो कोड को अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि इसका आर्डिनो से और कंपोनेंट से कनेक्शन कैसे करना है। पूरा बन जाने के बाद उसको किसी बॉक्स में सारे कंपोनेंट को सेटअप कर देंगे। मैं यहाँ पे मोबाइल बॉक्स का यूज़ कर रहा हूँ। मोबाइल बॉक्स को आप ऐसे कट करके सारे कंपोनेंट को यूज़ कर सकते हैं। ये जो वायर है मैं यहाँ पर स्विच लगाने वाला हूँ। फ़िलहाल मैं ऐसे ही वायर छोड़ाऊँगा। दोनों को जब मैं टच करूँगा तो ये ऐसा ऑन हो जाएगा। आप अंदर देख सकते हैं मैं कैसे सेटअप किया हूँ।